नमस्कार, लाइव टीवी समाचार में मैं ज्योति पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे कुछ खास खबरों से। भारी बारिश और नदी की बाढ़ में फंसे 10 लोग, सेना के हेलीकॉप्टर ने बचाई जान। आंध्र प्रदेश के चित्रावती नदी में फंसे 10 लोगों को बड़ी मुश्किल से बचा लिया गया। नदी में आई हुई भयानक बाढ़ में 10 लोग फंस गए थे, जिन्हें आखिरकार हेलीकॉप्टर की मदद से सुरक्षित बाहर निकाला गया। दरअसल भारी बारिश और बाढ़ की वजह से चित्रावती नदी का पानी पुल के ऊपर से पानी बह रहा था। कार में सवार 4 लोग पुल पार करने की कोशिश में बाढ़ के पानी में फंस गए और तेज बहाव के कारण कार बह गई। उन्हें बचाने के लिए 6 लोग जेसीबी के साथ गए, लेकिन बाढ़ का पानी ज्यादा बढ़ जाने से जेसीबी भी नदी में फंस गई। ऐसे में कुल 10 लोगों की जान आफत में पड़ गई। किनारे से कुछ लोगों ने रस्सियों के सहारे से उन्हें बचाने की कोशिश की, मगर विफल रहे। आखिरकार स्थानीय विधायक प्रकाश रेड्डी ने मुख्यमंत्री से हेलीकॉप्टर की मदद मांगी। उनके आदेश पर पहुंचे सेना के हेलीकॉप्टर ने सभी 10 लोगों को सुरक्षित बाहर निकाला और इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया। इस स्पेशल बुलेटिन में मेरे साथ फिलहाल इतना ही, लेकिन लाइव टीवी समाचार पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। देखते रहें लाइव टीवी समाचार। हमारी खबरों को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, खबरों को शेयर करना और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और होते रहिए हर खबरों से रूबरू। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत।